वेलकम बैक। आप सभी का चैनल में स्वागत है। आपको प्यार भरा नमस्कार। आइए मेरे साथ नेचर का लुत्फ़ उठाइए। ऐसा लगता है कि यहाँ पे कुछ पल हम कितना सुंदर ये बाग, जहाँ पे बहुत ऑक्सीजन है और हम यहाँ पे बैठ के अपना को तरोताज़ा महसूस कर सकते हैं। ये पक्षी आपसे कुछ कहना चाहते हैं।